सर्च लगा लो भाई, आपने किसी ना किसी वीडियो में ये सारे क्रेजी साउंड इफेक्ट जरूर सुने होंगे। माहौल अगर डाउन है तो समथिंग सस्पेंसफुल मिस्ट्रियस तो डाकू को पुलिस पकड़ने के टाइम भी ये वाला साउंड इफेक्ट ही बजता है। भाई ये फ्रीलांसिंग तो चलती रहेगी, जिंदगी में मौज मस्ती नहीं रुकनी चाहिए। मौज मस्ती के लिए इस साउंड्स के साथ साथ 20 इंपोर्टेंट साउंड इफेक्ट का पूरा पैक पाने के लिए कमेंट करो मौज मस्ती। कहा मजा आया कि नहीं? अगर आया तो फॉलो कर लो।